भैया, why are you having curd at night? बताया था ना, पॉपुलर बिलीफ माइट नॉट ऑलवेज बी राइट। अरे पर रात को दही से कोल्ड हो सकता है। नहीं है ना, क्योंकि कोल्ड होता है वायरस से, ना कि किसी फूड से। तो कर्ड में वायरस होता है क्या? अरे नहीं पगली, कर्ड में तो बैक्टीरिया होता है, और वो भी गुड बैक्टीरिया। अगर आपकी इम्यूनिटी लो है तो वायरस कैन अटैक यू वेरी इजीली। लॉजिक है इस बात में। दिन हो या रात, कभी भी खाओ कर्ड। कर्ड में कैल्शियम, B6, B12, मैग्नीशियम और गाबा होता है, जिससे मसल्स रिलैक्स होते हैं और नींद भी बहुत अच्छी आती है। अरे वाह, ऐसे ही लोगों ने डरा रखा है कि रात को दही नहीं खाना चाहिए। कर्ड और कोल्ड का कोई कनेक्शन नहीं है, तो इफ इट सूट्स यू तो मस्त खाओ रात को।